अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स मेंबर्स, मैं सुमेरा आपसे आज लाइव हूँ। तो आपसे कुछ फ्रिज की ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बात करूँगी कि ये मैंने कुछ ये फ्रिज को ये चीज़ें रखी हैं यहाँ। मैं बताऊँगी कि फ्रिज को कैसे आप ऑर्गेनाइज तरीके से आप फ्रिज को साफ़ सुथरा और इस तरह रख सकते हैं। मैं एक लाइब्रेरियन भी हूँ तो वो हर चीज़ पे लेबल ये लगाना मुझे अच्छा लगता है, क्योंकि वहाँ लाइब्रेरी में बुक्स को भी ऐसे वो किया है मैंने काफ़ी अर्सा पे लेबल स्पाइन लेबल्स लगाए हैं। तो अपने घर में भी ऐसे ही मैंने कुछ इस तरह किया हुआ है। तो ये आप देखें, ये फ्रिज का पहली है। अच्छा, ये इस तरह ये चटनियों का ये अभी मुझे अच्छा मिल गया था। इसमें चटनियाँ वगैरह बना के इस तरह मैंने रखी हुई है। इस तरह चटनियाँ जो हैं सेव रहती हैं, ख़राब भी नहीं होती। ये ये अच्छा है, पहली ड्रॉर है। अच्छा, सेकंड ड्रॉर में मैंने इस तरह ये जूसेस रखे हैं। और ये ये देखें, इसमें लेबल लगाए हैं। और इसमें कुछ जेल ग्लेज वगैरह थे और ये स्प्रिंकल्स है बेकिंग के, ये इसमें रख दिए हैं। इसको इजी टू एक्सेस है, आप जब भी आपको ज़रूरत पड़े आप यहाँ से निकाल सकते हैं। और इसी तरह में ये थर्ड बड़ी है ज़रा दराज। और ये आप अपने लेफ़्ट ओवर्स हैं यहाँ पे, जो भी खाना बचे वो ये इस तरह फूड कंटेनर्स में रखें हमेशा, इस तरह ना रखें। ये भी कुछ बेकिंग की चीज़ें ज़्यादातर मेरे आपको फ्रिज में मिलेंगी, और मसाले भी। ये लेफ़्ट ओवर फूड इस तरह मैंने रखा हुआ है। और ये एक इसमें सॉसेज हैं, सारी सॉसेज और कुछ आपको पता है हमारा एटमॉस्फेयर ऐसा है कि मसाले वगैरह वैसे बाहर रखो तो उसमें कीड़े वगैरह हो जाते हैं, तो सारे मैंने फ्रिज में ही रखे हुए हैं। इस तरह करके रखा हुआ है। और इस पे लेबल मैंने सॉसेज लगा दिया है। ये भी सॉसेज हैं। इसमें भी देखें काफ़ी आइसिंग शुगर है, ये कुछ काफ़ी सॉसेज इस तरह रखी हुई हैं। ये जब भी निकालना इजी टू एक्सेस है, जब भी आपको कोई भी ज़रूरत पड़े वो ढूंढना नहीं पड़ा, निकाल सकते। और ये इसमें भी ये जो आप खोलें दराज, तो इसमें भी ये सारे मैंने मसाले जो हैं इस तरह
जिपलॉक बैग्स में ये इस तरह रखे हुए हैं। ये इसमें भी ऐसा ही है, इसमें भी आपको ये सारे मसाले वगैरह ये इस तरह के जिपलॉक बैग्स हैं। ये इसमें मैंने इस तरह करके रखा हुआ है। अगर आपको कुछ पूछना हो तो मुझे बताएं फिर बाद में। और ये एग का कॉर्नर है, दोनों इसमें एग्स रखे हुए हैं। सेकंड वाली इसमें ये कुछ मेडिसिन है, ये इस तरह इसमें रख दिए हैं। कुछ इसमें भी इस तरह की चीज़ें ये इस तरह रख दिए हैं। और ये सॉसेस का है, नीचे सॉसेस और कंडीमेंट सॉसेस इस तरह रखी हुई है। और ये मिल्क का है। ये ऑयल्स हैं, स्प्रे ऑयल्स केक में यूज़ करती हूँ मैं। बाल्सामिक विनेगर है, ये विनेगर्स हैं सारे, सोया सॉस, और ये भी सॉसेस हैं सारी। अच्छा, अब मैं आपको फ्रीज़र का बताती हूँ। ये फ्रीज़र है, इसमें भी देखे मैंने इस तरह ये एक ये इसमें रख दिया था ये बर्फ़ इसमें जमाई हुई। और ये देखिए इस तरह रखा हुआ है, इसमें भी चटनियाँ और ये सारा जो फ्रीजिंग वेजिटेबल्स हैं सारी इधर रखी हुई है। ये कुछ सॉसेज और कुछ इधर भी रखी हुई है। ये फ्रीजिंग वेजिटेबल्स हैं ये, और ये हमारी विप क्रीम। इम्बॉक की वेजिटेबल्स मैं यूज़ करती हूँ। और ये रखी हुई हैं, और ये है और ये इस तरह इधर कड़ी पत्ता वगैरह मैंने फ्रीज किया, फ्रीज़र में रखा हुआ है। ये वेनिला पॉट, ये भी कुछ ऐसा ही है। कड़ी पत्ते हैं, ये भी कड़ी पत्ता है। ये इस तरह मैंने रखा हुआ है। आई होप आपको पसंद आएगा, और आप मुझे कोई आइडियाज़ वगैरह दें अगर आपके पास हो। आप भी इसी तरह अपने फ्रिज को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। ये है और ये ऐसे फ्रिज इंशाल्लाह। और आगे मैं आपको अपनी किचन ऑर्गेनाइजेशन की भी वीडियो अब आइंदा आगे शेयर करूंगी आपसे। आई होप आपको पसंद आया होगा। ये बच्चियों के लिए बहुत ही अच्छी मतलब है कि वो अपने घर को और अपने इसको फ्रिज को आप किस तरह ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं।
अच्छे तरीके से रख सकते हैं, सब खुश भी होंगे और आप भी खुश होंगे। आप इस तरह देख के आराम से चीज़ें लेबल लगा लें, आसानी से आप चीज़ें जो हैं अपनी ढूंढ सकते हैं। अच्छा, ये चीज़ का ड्रॉर है, ये रह गया था, इसमें मैंने सारी चीज़ रखी हुई है। ये है चेडर चीज़ है, तमाम चीज़ जो है वो इस ड्रॉर सी है, ये फ्रिज की चिल इसमें रखा हुआ। ये फेटा चीज़ है, और एक और बात मैं आपको बताऊँ, ये इसमें जो है छोटे छोटे कंटेनर्स भी ऐसे, ये इसमें करके जो अगर आप कहीं वेकेशन पे इसमें जा रहे हैं तो इसमें मैंने ये देखें ये रखे हुए हैं। स्मॉल जो ये टमाटो केचप के होते हैं, बाज़ों का ज़रूरत पड़ जाती है इनकी, तो ये मैंने इस तरह इनको सेव करके रखा हुआ है एक इसमें कंटेनर में। इंशाल्लाह ज़रूर कुकिंग वीडियोस भी अब मैं सोच रही हूँ, इंशाल्लाह अगर हिम्मत दे तो ज़रूर मैं इंशाल्लाह आप सबको सिखाऊंगी। कुकिंग, लाइव कुकिंग भी अभी सिखाएंगे इंशाल्लाह। ये इसमें रख देते हैं। वैसे तो मैं अभी पनीर भी बना के रखा होता है, लेकिन होममेड पनीर भी मैंने बना के इसी तरह इनमें रखा होता है। आई होप आप सबको पसंद आया होगा। फाइन, इंशाल्लाह मैं आपको इसी तरह किचन की भी वीडियो इसी तरह सिखाऊंगी।